हेलो नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं साइटेक विजन यूट्यूब हिंदी चैनल। मैं हूं संजय, स्वागत करता हूं आप सभी का। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बिल्ड करने वाले हैं बिल्कुल बजट गेमिंग पीसी बिल्ड करेंगे, जिसके अंदर हम लोग यूज करेंगे इंटेल i3 का 9th जनरेशन सीपीयू, जो कि एक जबरदस्त पीसी बिल्ड होने वाला है। इसे पूरा समझने के लिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और सब्सक्राइब होते ही बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं नई वीडियो अपलोड करूं उसकी इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे, क्योंकि मैं इस टाइप की बहुत सारी वीडियोस लेकर के आने वाला हूं जो आपके लिए काफी हेल्पफुल साबित हो सकती है। तो चलिए दोस्तों हम बात करते हैं पेमेंट टॉपिक पर। तो इस लिस्ट के अंदर सबसे पहले जो हम लोग बात करने वाले हैं वो सीपीयू के बारे में ही बात करने वाले हैं, जो कि आप देख सकते हैं इंटेल कोर i3 9100F यानी 9100F। ये F सीरीज का सीपीयू है। जैसा कि आप लोगों को पहले से भी पता होगा, मैंने कई सारी वीडियोस में जिक्र किया हुआ है, जो F सीरीज के सीपीयूज है उसके अंदर ग्राफिक्स नहीं होते, इंटरनल ग्राफिक्स नहीं होते, उसके अंदर ग्राफिक कार्ड अलग से लगाने की जरूरत पड़ती है। तो इसके अंदर भी आपको ग्राफिक्स इंटरनल नहीं मिलेगा, आपको अलग से ग्राफिक कार्ड लगाने की जरूरत पड़ेगी। ये 9th जनरेशन 4 कोर का सीपीयू है। अप टू 4.2 गीगाहर्ट्ज तक आप इसको लेकर के जा सकते हैं। LGA 1151 वाला मदरबोर्ड लगेगा इसके अंदर, और ये जो है 65 वाट करंट खपत करेगा। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं एक जबरदस्त सीपीयू है i3 9th जनरेशन। i5 का एक नॉर्मल पीसी बिल्ड करने से बेहतर होगा कि आप i3 का 9th जनरेशन ये पीसी बिल्ड कर लें। आपको बहुत ही जबरदस्त पीसी बिल्ड होगा, बहुत ही जबरदस्त स्पीड मिलेगी आपको। कहीं ना कहीं i5 नॉर्मल से बहुत ही ज्यादा अच्छा आप इसमें काम कर पाएंगे। तो उसके बाद हम बात करते हैं मदरबोर्ड की, जो हमने लिया हुआ है MSI का H310M Pro। H310 आपको लगाना होगा। H310 जो है मदरबोर्ड आपको एक बेहतर परफॉर्मेंस जो है आपके i3 से लेकर के आपको दे पाएगा, यानी कि उससे एक अच्छा वर्क करा सकता है ये। तो ये आप सीपीयू बाय कर सकते हैं। फिलहाल इसका जो प्राइस है 4345 रुपए है, ये आप बाय कर सकते हैं। ये मिनी ATX बोर्ड है, आप इसको बाय कर सकते हैं। उसके बाद जो है गीगाबाइट में H310 अगर आप लेते हैं तो ये करीब करीब 4900 रुपए का पड़ेगा। इसके अंदर HDMI पोर्ट भी आपको मिल जाता है, और ये काफी बेहतर जो है मदरबोर्ड हो सकता है। दोनों ही ठीक हैं, दोनों में से ही जो भी आपको लेना है आप बाय कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस देने वाला है। ज्यादा डिटेल्स में जाएंगे तो वीडियो काफी लंबी हो जाएगी। सभी का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, आप यहां पर आकर के अच्छे से उसका डिटेल्स देख सकते हैं, और जो जो आपको सही लगे वो आप बाय कर सकते हैं। और जितने भी हैं जो भी कंपोनेंट्स है उसको बाय करने से पहले एक बार आप ऑफलाइन ट्राई करें। हो सकता है कि ऑफलाइन ये सारे के सारे आपको सस्ता मिले, तो आप एक बार ऑफलाइन जरूर ट्राई करें। उसके बाद जो है इसके अंदर लगेगा रैम, जिसको हमने सेलेक्ट किया है हाइपर एक्स फ्यूरी का। ये गेमिंग रैम है 8 GB का DDR4 2400 मेगाहर्ट्ज के अंदर। यह भी फिलहाल पड़ रहा है आपको 2770 रुपए का। तो आप इसको भी बाय कर सकते हैं। अगर ये लेना है तो इसको बाय कीजिए, अन्यथा नेक्स्ट और भी अगर चाहिए, कुरसैर का चाहिए तो कुरसैर में ये वाला आपको पड़ेगा 8 GB DDR4 2400 मेगाहर्ट्ज के अंदर ही 2897 रुपए, यानी करीब करीब 2900 रुपए का ये वाला आपको पड़ जाएगा। उसके बाद की अगर हम बात करें तो मेन ग्राफिक कार्ड जो कि बहुत ही ज्यादा जरूरी है। कम से कम आपको ये ग्राफिक कार्ड इसके अंदर लगाएंगे तो आपको सही परफॉर्मेंस मिल पाएगा। आप इसके अंदर मल्टीटास्किंग वगैरह, नॉर्मल गेम वगैरह जो भी इस लेवल के आ सकते हैं वो आप खेल सकते हैं। पबजी वगैरह बहुत ही बेहतर 1080p सेटिंग्स पर आपको बेहतर परफॉर्मेंस दे देंगे। लेकिन ये ग्राफिक थोड़ा सा आपको और हायर लेना पड़ेगा। ये ग्राफिक अगर आप लेते हैं तो आप जो है इससे वीडियो एडिटिंग्स वगैरह करना है, नॉर्मल अगर यूट्यूब के लिए अगर आप लेते हैं, बना रहे हैं तो उसमें आप कर सकते हैं, या फिर ग्राफिक डिजाइनिंग्स वगैरह करना चाहते हैं तो वो आप कर सकते हैं इसके अंदर। अगर और भी थोड़ा सा ऊपर जाते हैं, चूंकि ये RX 550 से 2 GB का DDR5 है, ये आपको पड़ रहा है 5000 रुपए का। लेकिन मैं कहूंगा कि अगर आप इस पीसी को बिल्ड कर रहे हैं तो कम से कम 560 यानी कि RX 560 लगाएंगे तो आपको बहुत ही बेहतर परफॉर्मेंस मिलेगा। जैसे कि ये है RX 560 गीगाबाइट का, ये आपको बहुत ही बेहतर परफॉर्मेंस देगा, और ये आपको पड़ रहा है फिलहाल 7495 यानी कि 7500 रुपए में ये आपको मिल जा रहा है। ये 4 GB का है ग्राफिक कार्ड, जो कि उसके साथ काफी बेहतर परफॉर्मेंस देने के लिए आपके लिए बेहतर हो सकता है। क्योंकि जैसा कि आप लोग गेमिंग के लिए काफी फेमस
जो ग्राफिक है 1050 Ti उससे 50% लो इसका जो है रिस्पॉन्स रहता है। लेकिन बजट की अगर हम बात करें, बजट के हिसाब से कम आपको ये लेना ही चाहिए, तो आपको बेहतर परफॉर्मेंस मिलेगा। लेकिन अगर आपको इस बजट के अंदर गेम ही खेलना है तो आपको जो है कम से कम GTX 1050 Ti लेना चाहिए। ये मिनी वर्जन है, काफी बेहतर हो सकता है, काफी बेहतर परफॉर्मेंस भी देगा आपको। जोटेक का ये मॉडल है, ये 9,999 के 10,000 रुपए का ये आपको मिल जाएगा। तो अगर 2-2,500 रुपए मायने नहीं रखता तो आपको GTX 1050 Ti का मिनी एक वाला कार्ड आपको लेना ही चाहिए। और थोड़ा इससे बेहतर परफॉर्मेंस लेना चाहते हैं तो आप ये MSI का GTX 1050 Ti 4GB ये डबल कूलिंग फैन वाला आप ले सकते हैं। ये काफी बेहतर परफॉर्मेंस आपको लिए दे सकता है और ये 10,953 रुपए का, यानी कि करीब करीब ये आपको 11,000 रुपए के आसपास का आपको ये पड़ जाएगा। तो आप ये वाला ग्राफिक कार्ड ले सकते हैं। यानी कहने का मतलब अगर आपको मल्टीटास्किंग करना है या नॉर्मल गेमिंग वगैरह खेलना है या फिर जो है यूट्यूब वीडियोस वगैरह एडिटिंग्स करना है, ग्राफिक डिजाइनिंग्स वगैरह अगर आपको करना है तो आप जो है RX 560 के साथ जा सकते हैं। लेकिन अगर इसी पीसी पर आप एक बेहतर गेम खेलना चाहते हैं तो आपको कम से कम जो है GTX 1050 Ti लगाना ही चाहिए, आपको बेस्ट परफॉर्मेंस देगा। उसके बाद की अगर हम बात करें तो इसके अंदर SSD हम लगाएंगे, क्योंकि आज के डेट में बूटिंग के लिए इतना समय देने के लिए किसी के पास समय नहीं है, क्योंकि SSDs आने लग गई हैं, काफी सस्ती भी हो गई हैं। तो बूटिंग टाइम आपका 3 टाइम फास्ट हो जाता है, आपको मिलता है बेस्ट परफॉर्मेंस। और जितने भी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स हैं या फिर गेमिंग्स वगैरह में आपको लैगिंग देखने को नहीं मिलती है, बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस देता है। तो ये WD का ग्रीन 120 GB कम से कम 120 GB होना ही चाहिए। 120 GB में सारा आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर आ जाते हैं, सारे के सारे आपके जो है कोई सा भी जो है आपका ऑपरेटिंग सिस्टम आ जाता है। तो 120 GB में अगर आप लेते हैं तो फिलहाल ये 1849 यानी कि 1850 रुपए का ये आपको मिल जाएगा। उसके बाद जो है कुरसेल का अगर आप लेना चाहते हैं 120 GB तो ये आपको पड़ रहा है 1798 यानी कि 1800 रुपए का। उसके बाद जो है WD का 240 GB अगर आपको लेना है तो ये 2250 रुपए का मिल रहा है। तो प्राइस में ज्यादा अंतर नहीं है, मेरे हिसाब से आपको ये जो है 240 GB लगा लेना चाहिए, क्योंकि अगर कोई भी गेम वगैरह अगर रखते हैं और सी में ही रख करके आप इसको सी बनाएंगे और सी में ही रख करके अगर गेमिंग वगैरह चला रहे हैं तो काफी बेहतर परफॉर्मेंस आपको देगा, तो आप इसको भी बाय कर सकते हैं। उसके बाद WD का ब्लू थोड़ा सा अच्छी स्पीड आपको देगा, ये 250 GB में ये मिलेगा आपको 3809 रुपए फिलहाल प्राइस है इसका। और उसके बाद हम हार्ड ड्राइव की बात करते हैं तो SSD आप अपने बजट के हिसाब से आप लगा लीजिए, एक SSD जरूर बाय करें जिसके अंदर आपको ऑपरेटिंग सिस्टम रखना है, बाकी मूवीज वगैरह रखने के लिए, बाकी ऑडियोज वगैरह हो गया, फिर बाकी के जितने भी डाटाज वगैरह उसको रखने के लिए आपको हार्ड ड्राइव भी चाहिए। तो 1 TB का हार्ड ड्राइव उसके साथ में अभी आप लगा सकते हैं। 1 TB का WD का ये ब्लू वाली आपको पड़ रही है यहां पर 3175 रुपए का। इसका प्राइस हमेशा अप एंड डाउन होता रहता है, शायद ये अगर ऑफलाइन बाय करते हैं तो हो सकता है 27 या 2800 रुपए का आपको मिल जाएगा। तो आप एक बार ऑफलाइन जरूर ट्राई करें, जो आपको महंगा लगे वो आप ऑनलाइन मंगा सकते हैं, अन्यथा अगर आपको ऑफलाइन वहां पर नहीं है, प्रॉब्लम हो रही है, तो आप सारा ही ऑनलाइन मंगा सकते हैं। उसके बाद जो है तोशिबा का 1 TB हार्ड ड्राइव 7200 RPM में ही ये भी 3190 का ही पड़ रहा है। तो तोशिबा का लेना है तो तोशिबा, क्योंकि काफी लोग कहते हैं कि आप सिर्फ WD को ही क्यों देते हैं, तोशिबा को क्यों नहीं लगाते, तो आप तोशिबा का भी ये लगा सकते हैं, किसी भी प्रकार की कोई भी प्रॉब्लम आने वाली नहीं है। उसके बाद अगर सीगेट लगाना है तो सीगेट का आप लगा सकते हैं। 12 कोड वाला 1 TB ये कंप्यूटर हार्ड ड्राइव आती है, ये 3300 रुपए का मिलेगा। ये भी हार्ड ड्राइव जबरदस्त है, तीनों हार्ड ड्राइव में से कोई सा भी हार्ड ड्राइव ले लेंगे, किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम आने वाली नहीं है, आपके लिए बेहतर परफॉर्मेंस देने वाले हैं। उसके बाद हम बात करते हैं कैबिनेट्स की। कैबिनेट सबकी अपनी अपनी पसंद होती है, कैबिनेट चाहें तो आप एक बार ऑफलाइन मार्केट में ट्राई करें, काफी सस्ती मिल सकती है। फिलहाल ये BBC की अगर हम बात करें तो मात्र 2000 रुपए में काफी बेहतर जो है कैबिनेट देखने को मिल जाती है, और साइड से ग्लास पैनल होता है जो कि आपको काफी सारा मदरबोर्ड, RGB वगैरह, लाइट्स वगैरह, फैंस वगैरह चाहिए तो आप इसको भी बाय कर सकते हैं मात्र 2000 रुपए का। उसके बाद जो BBC में ही एक थोड़ा सा ऊपर मॉडल है 2199 रुपए का, जिसके अंदर इस तरीके का फैन कलर्स वगैरह दिखते हैं,
बहुत ही प्यारा मॉडल लगता है। मात्र 2200 रुपए का ये आपको पड़ जा रहा है। तो कैबिनेट्स चूंकि बहुत महंगे महंगे भी होते हैं, लेकिन मैं एक बजट रेंज में चूंकि सीपीयू हम लोग बिल्ड कर रहे हैं, तो उस हिसाब से मैं कैबिनेट्स को लेकर के आया हुआ हूं। उसके बाद जो है कुरसेल का ये मॉडल बहुत ही फेमस है, मेरा बहुत ही पसंदीदा मॉडल है ये कैबिनेट्स का, बहुत ही अच्छा है ये। आप इसको भी बाय कर सकते हैं अगर बजट का इशू नहीं है तो 3099 यानी कि 3100 रुपए का ये आपको मिल जाएगा। फिर लास्ट में हम बात करते हैं पावर सप्लाई की। पावर सप्लाई सबसे बेहतर इसके अंदर जितने भी हम लोग लगा रहे हैं 450 वाट एनफ है ये कुरसेल का। ये बहुत ही जबरदस्त पावर सप्लाई मेरा बिल्कुल भी फेवरेट है, मैं किसी और की तरफ देखता भी नहीं, क्योंकि बहुत ही जबरदस्त बिल्कुल फ्लैक्चुएशंस को रोकता है। लाइट की अगर प्रॉब्लम्स भी है थोड़ा मोड़ा तो ये काफी झेल जाता है। ये फिलहाल पड़ रहा है 2498 रुपए यानी कि 2500 रुपए का ये आपको पड़ जाएगा। तो इस तरीके से मैंने सारी चीजें अलग अलग वेरिएंट में भी रखा है। ग्राफिक में जहां तक की मेरी बात है, मैंने कहा कि अगर आपको इसको सही तरीके से थोड़ा गेमिंग वगैरह भी खेलना है तो RX 560 कम से कम यूज करें। अगर ज्यादा ही गेमिंग करना है आपको तो कम से कम 1050 Ti यानी कि 1050 Ti आपको यूज करना चाहिए, आपको बेस्ट परफॉर्मेंस मिलेगा। इसके साथ ही 1050 Ti लगा लेते हैं या फिर RX 560 लगा लेते हैं तो आपको एडिटिंग परफॉर्मेंस भी आपको गजब मिलने वाली है। तो इस तरीके से अगर आप इसको पीसी बिल्ड करते हैं 560 के साथ में और ये जितने भी सब कुछ एक नॉर्मल लगाते हैं तो ये कंप्लीट आपका सीपीयू जो पड़ रहा है 31,000 रुपए में तैयार हो जाएगा, एक गेमिंग सीपीयू जो कि जबरदस्त परफॉर्मेंस देने वाला है। तो इस तरीके से आप इसको बिल्ड कर सकते हैं। बाकी जो चीजें हैं मॉनिटर्स वगैरह सब कुछ आपके ऊपर डिपेंड करता है। हमने सिर्फ यहां पर बात किया सीपीयू के बारे में, क्योंकि गेमिंग पीसी जब हम बिल्ड करते हैं तो उसके अंदर कोई फिक्स नहीं होता कि आपको कौन सा मॉनिटर लगाना है, कौन सा कीबोर्ड माउस लगाना है, क्योंकि बहुत सारे रेंज होते हैं। तो यहां पर सीपीयू है यानी कि 30 से 35,000 के रेंज में आपको एक बेहतर गेमिंग पीसी मिल सकता है। और ये जो इसका परफॉर्मेंस होगा ये i3 9th जनरेशन का विथ ग्राफिक, ये नॉर्मल अगर आप i5 बिल्ड करना चाहते हैं तो उसका भी प्राइस लगभग जाते जाते यहां तक पहुंचेगा, तो उससे कहीं बेहतर परफॉर्मेंस आपको ये पीसी देने वाला है। तो आप इसको बिल्ड कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी। दोस्तों कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में बताएं। अगर ये वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो दोस्तों इस वीडियो में तक इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और अच्छी जानकारी के साथ। तब तक के लिए थैंक यू, हैव ए नाइस डे, बाय बाय।